वेलकम टू आवर ऑफिशियल चैनल गोल अचीवर। मैं राम कुमार कर्ण आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज का सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है फ्रेंड्स। टॉप 1000 जनरल साइंस पार्ट 1। जी हाँ फ्रेंड्स, एग्जाम्स आने वाले हैं। एसएससी जीडी का डेट भी आ गया है और रेलवे एसआई के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं और कांस्टेबल के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। आजकल देखा गया कि एग्ज़ाम्स में, एसएससी के एग्ज़ाम्स में और रेलवे के एग्ज़ाम्स में जनरल साइंस का वेटेज काफ़ी रहता है। साइंस से एग्ज़ाम्स में काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है साइंस का और करंट अफेयर्स का क्वेश्चंस। तो हमारा जो चैनल है वो आपके लिए करंट अफेयर्स के सेशंस भी जल्द ही लाएगा। आने ही वाला है कि आपके रोज़ डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स दिए जाएंगे और मैं 2018 के सारे करंट अफेयर्स का एक सेशन लाने वाला हूं। तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। आरएच फैक्टर संबंधित है किससे? रक्त से। आरबी फैक्टर के खोजकर्ता लैंड स्टीनर एवं वीनर। ये सारे क्वेश्चंस जितने भी मैं आज लेके आया हूँ एग्जाम्स में पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्तचाप नियंत्रित होता है एड्रीनल ग्रंथि से। रक्त को शुद्ध करता है वृक्क यानी किडनी। रक्त को शुद्ध करता है किडनी। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया है डायलिसिस। जो किडनी खराब हो जाती है तो उसके पेशेंट को डायलिसिस कराया जाता है। नेक्स्ट, मूत्र का निर्माण होता है वृक्क में। कहाँ? वृक्क में। एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृक्क का भार होता है 150 ग्राम। मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी बनी होती है किसकी? कैल्शियम ऑक्जेलेट की। कैल्शियम ऑक्जेलेट की। यह क्वेश्चन जो है एग्जाम्स में, हाल ही के एग्जाम्स में आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त का पीएच मान होता है 7.4। रक्त दाब मापने वाला यंत्र है सिफ्गोनोमैनोमीटर। सिफ्गोनोमैनोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किया था किसने? विलियम हार्वे ने। शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी कहलाती है शिरा। क्या कहलाती है? शिरा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी कहलाती है धमनी। शरीर से हृदय की ओर शिरा, हृदय से शरीर की ओर धमनी। हृदय की धड़कन का नियंत्रक है पेस मेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जराविक सेवन है कृत्रिम हृदय। शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो रक्त द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं फ्रेंड्स। काफी इंपॉर्टेंट सेशन है। पीत होता है पीले रंग का क्षारीय द्रव। पीत का पीएच मान होता है कितना? 7.7। हाल ही के रेलवे के एग्जाम्स में देखा गया फ्रेंड्स कि पीएच मान से रिलेटेड काफी क्वेश्चंस आए हैं। हर शिफ्ट में क्वेश्चंस पूछा गया है किसी न किसी का पीएच मान। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीत स्रावित होता है किसके द्वारा? यकृत द्वारा। यकृत यानी कि लीवर में भविष्य के लिए भंडारित रहता है कौन सा विटामिन? विटामिन ए। काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद कर लेना है, विटामिन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, पीत जमा होता है कहाँ? पित्ताशय में। हाइड्रोफोबिया रोग होता है कुत्ते के काटने से। क्वेश्चन एसेंस भी आ सकते हैं, कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? हाइड्रोफोबिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, हाइड्रोफोबिया रोग होता है विषाणु द्वारा। विषाणु जनित रोग है ये। हाइड्रोफोबिया विषाणु जनित रोग है। विषाणु की खोज किसने की थी? इवानेवस्की ने। इवानेवस्की ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, विषाणुओं का अध्ययन है वायरोलॉजी। विषाणुओं के अध्ययन को क्या कहते हैं? वायरोलॉजी। जंतुओं में होने वाले फूड एंड माउथ रोग होता है किसके कारण? विषाणु के कारण। अच्छे से याद रखना है, फुट एंड माउथ विषाणुओं के कारण। कवकों का अध्ययन कहलाता है क्या? माइकोलॉजी। माइकोलॉजी। शैवालों की कोशिका भित्ति बनी होती है किससे? सेल्यूलोज की। किसके? सेल्यूलोज की। नेक्स्ट फ्रेंड देखते हैं, जीवाणु की खोज किसने की थी? ल्यूवेनहॉक ने। ल्यूवेनहॉक ने। ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है ठोस में। ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है ठोस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, ध्वनि की गति धीमी होती है कहाँ? हवा में। ध्वनि की चाल होती है 760 मील प्रति घंटा।
टॉप 50 क्वेश्चंस आज मैं लेके आया हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 33। ताप बढ़ने से ध्वनि की चाल क्या होती है? बढ़ती है। ताप बढ़ने से ध्वनि की चाल बढ़ती है और घटने से घटती है। वायु है क्या? गैसों का मिश्रण, गैसों का मिश्रण, मिक्सचर ऑफ गैसेस। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35। वायु उदाहरण है गैस का गैस में विलयन का। हवा में ध्वनि का वेग होता है कितना? 332 मीटर पर सेकेंड, 332 मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37 देखते हैं फ्रेंड्स। ध्वनि तीव्रता की इकाई है डेसिबल, डेसिबल। हवा का वाष्प घनत्व होता है कितना? 14.4, 14.4 होता है। हवा का वाष्प घनत्व 14.4 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश वर्ष मात्रक है किसका? दूरी का। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है 9.46 इंटू 1012 किलोमीटर या 9.46 गुना 1015 मीटर के। मनुष्यों में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? 31। गुणसूत्र जिसको क्रोमोसोम कहते हैं उसकी खोज किसने की थी? वाल्डेयर ने। किसने की थी? वाल्डेयर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43 देखते हैं फ्रेंड्स। गुणसूत्रों का निर्माण होता है कहाँ? क्रोमेटिन नामक पदार्थ से। किससे होता है? क्रोमेटिन नामक पदार्थ से। मनुष्यों में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? 46, यानी कि 23 जोड़ी, 23 पेयर्स होते हैं क्रोमोसोम की मनुष्यों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन की सबसे छोटी रचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है कोशिका। सबसे छोटी जीवित कोशिका है माइकोप्लाज्मा। हमारा सेशन अगर अच्छा लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन जरूर दबाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र की रचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई होती है न्यूरॉन। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है फ्रेंड्स एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मेरे जितने भी वीडियोस हैं सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट, कोशिका शब्द का निर्माण रॉबर्ट हुक ने किया था। कोशिका का आनुवांशिक पदार्थ है डैन, DAN। कोशिका का आनुवांशिक पदार्थ है DAN। आज का सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट था फ्रेंड्स, टॉप 50 क्वेश्चंस लेके आया था। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे सारे सेशंस जो हैं एग्जाम पॉइंट व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और हमारे वीडियोस को इसी तरह देखते रहें और एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है।